दोस्तों ये है मेरा मैकबुक प्रो और मैंने इसे यूज़ करके स्लीप मोड में डालकर रखा हुआ था, लेकिन अब ये जो मैकबुक है वो ऑन नहीं हो रहा है। मैं जब भी इसे ऑन करने की कोशिश कर रहा हूँ तो कोई रिस्पांस मुझे नहीं मिल रहा है। मैंने यहाँ पे NV रैम पी रैम वगैरह सारा कुछ रीसेट करके देख लिया की कॉम्बिनेशन के साथ, लेकिन उसके बावजूद ये ऑन नहीं हो रहा है। अगर इन केस आपके साथ भी कुछ ऐसा हो रहा है, आपका भी मैकबुक प्रो जो है वो ऑन नहीं हो रहा है, तो इस मेथड को आप इस्तेमाल करके अपने मैकबुक प्रो को फिर से ऑन कर सकते हैं। हो सकता है चांसेस हैं कि बैटरी पुरानी होने के बाद वो डिप डिस्चार्ज हो गया हो, उस कारण से मैंने जैसे स्लीप मोड में छोड़कर रखा हुआ था तो वो परफॉर्मेंस बैकग्राउंड में जो भी परफॉर्मेंस होता है वो रन हो रहा होगा और उसके कारण मेरा जो बैटरी है वो डिप डिस्चार्ज हो गया तो ऑन नहीं हो रहा है। तो आप इस मेथड की मदद से आसानी से अपने मैकबुक को फिर से रीस्टार्ट कर सकते हैं, फिर से स्टार्ट कर पाएंगे आसानी से। लेकिन ध्यान रहे कि ये जो मेथड मैं बताने वाला हूँ इसमें आपको ये मेक श्योर कर लेना है कि आपका जो डिवाइस है वो आउट ऑफ वारंटी है, क्योंकि अगर इन वारंटी डिवाइस को आप यहाँ पे ओपन करेंगे या फिर इस मेथड का इस्तेमाल करेंगे तो हो सकता है कि आपका जो वारंटी है वो वॉइड हो जाए। तो इसलिए आउट ऑफ वारंटी प्रोडक्ट के साथ ही ये चीज करें। अगर आपका प्रोडक्ट वारंटी में है तो कृपया एप्पल सेंटर में जाकर, सर्विस सेंटर में आप अपने डिवाइस को दिखा लें। तो दोस्तों चलिए बिना देरी किए हम जानते हैं कि अपने मैकबुक प्रो को कैसे ओपन करेंगे। सबसे पहले हमें अपने मैकबुक को पीछे इस तरह से पलट कर रख लेना है किसी सॉफ्ट कपड़े पे, ताकि आपका जो मैकबुक है उसके फ्रंट साइड में स्क्रैच वगैरह ना आए। और उसके बाद आपको यहाँ पे एक स्क्रू ड्राइवर यूज़ करना है, जिसमें कि पेंटागन 5 जो नंबर का पेंटागन स्क्रू ड्राइवर आता है उसका इस्तेमाल करना है यहाँ पे। और इसका इस्तेमाल करके ये जो स्क्रूज हैं वो आपको यहाँ पे रिमूव करना है। यहाँ पे आपको 4 इस साइड में मिल जाएंगे और 2 यहाँ पे स्क्रू मिल जाएगा, जिसे स्क्रू ड्राइवर की मदद से आप यहाँ पे इसे रिमूव कर लीजिए। अब जब आपके सारे स्क्रू यहाँ से निकल जाए तब आपको इस चीज़ को कुछ इस तरह से यहाँ से लिफ्ट करना है, यहाँ पे पकड़कर लिफ्ट करना है आपको। तो लिफ्ट करने के लिए आप किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं रेकमेंड करूँगा यहाँ पे कि एक प्लास्टिक टूल का इस्तेमाल करें, हार्ड टूल, जिससे कि आप इसे ऊपर की ओर उठा पाए। मैं यहाँ पे कोशिश करूँगा उंगली की मदद से ही इसे उठाने की। कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे इसे लिफ्ट करना है ऊपर की ओर। ध्यान रहे कि थोड़ा सा ही आपको लिफ्ट करना है, कुछ ज़्यादा लिफ्ट नहीं करना है। यहाँ से एक लॉक होगा, वो लॉक यहाँ से निकलेगा। फिर सेम कंडीशन में आपको इस तरह से बढ़ते हुए जाना है दूसरी साइड और। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखें कि आपको ये धीरे धीरे करना है, आप स्पीड में ये चीज़ ना करें, क्योंकि यहाँ पे केबल्स वगैरह होंगे वो शायद यहाँ पे टूट जाए। तो इसलिए ध्यान देकर इस चीज़ को धीरे धीरे यहाँ पे इसे लिफ्ट करना है। लिफ्ट करने के बाद आपको इस इधर से इस पार्ट से इसे यहाँ पे प्रेस करके इस तरह से आगे की ओर ढकेलना है, कुछ इस तरह से। आप जैसे आगे की ओर पुश करेंगे तो ये जो आपका बैक पैनल है वो कुछ इस तरह से बाहर निकल जाएगा। तो इसे अभी हम साइड में रखेंगे और आप देख सकते हैं यहाँ पे कि हमारा जो मैकबुक है उसे हमने ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे हमें ये जो बैटरी है, बैटरी के कनेक्टर को यहाँ पे अलग करना है, ताकि क्योंकि इसमें अभी भी पावर थोड़ी बहुत मूव जरूर कर रही है, क्योंकि बैटरी जो है वो ये IC के लिए सफिशिएंट पावर प्रोवाइड कर रही है, लेकिन बाकी जो फैंस वगैरह हैं वो सब चीज़ों के लिए पावर यहाँ पे प्रोवाइड नहीं कर रही है। तो हमें सबसे पहले ये जो बैटरी की कनेक्शन है उसे यहाँ से लूज करना है और इसे रिमूव करना है। रिमूव करने के लिए आपको यहाँ पे एक ब्लैक टेप दिख रहा होगा इस जगह पे, ये वाला जो पार्ट है यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो ब्लैक टेप है इसको आपको यहाँ से रिमूव करना है कुछ इस तरह से। रिमूव करने के बाद आपको यहाँ पे कनेक्शन पॉइंट दिख जाएंगे बैटरी के लिए। ये जो पार्ट है यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ये है बैटरी का कनेक्शन है, आपको इसे रिमूव करना है। रिमूव करने के लिए आप इस टेप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और कुछ इस तरह से यहाँ पे लिफ्ट करके धीरे धीरे इस फ्लेक्स केबल को पकड़कर कुछ इस तरह से अपनी ओर बाहर करिए। अब देख सकते हैं कि ये जो मेरा यहाँ पे बैटरी का कनेक्शन है वो लूज हो चुका है या फिर कनेक्शन बाहर मेरा निकल चुका है। अभी मैं इसे पावर देकर देखूंगा कि अभी पावर से कनेक्ट करने के बाद मेरा जो लैपटॉप है वो ऑन हो रहा है या नहीं। अभी हम अपने मैकबुक को थोड़ा सा ओपन करेंगे और देखेंगे यहाँ पे फिर से पावर बटन को प्रेस करके कि ये ऑन हो रहा है या नहीं। तो अभी भी इसमें कोई भी लाइफ नहीं दिख रहा हमें। तो फाइनली हम इसमें कनेक्ट करने वाले हैं अपने पावर केबल को। तो मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया पावर केबल को। अब उसके बाद मैं इसे लिफ्ट करके देखूंगा कि ये ऑन हो रहा है या नहीं। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे पावर केबल को लगाया आप देख सकते हैं कि मेरा जो लैपटॉप है वो यहाँ पर ऑन हो चुका है, मैकबुक मेरा यहाँ पे ऑन हो गया। अभी फिलहाल मैंने यहाँ पे बैटरी कनेक्शन लूज की हुई है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि बैटरी का जो आइकन है वो यहाँ पे क्रॉस करके आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि बैटरी अभी इसमें कनेक्टेड नहीं है। तो अभी हम इसके पावर केबल को निकालेंगे और निकालने के बाद फिर से हम पावर केबल को यहाँ पे अटैच करेंगे। पावर केबल को अटैच करने के लिए हमें फिर से उसी तरह से यहाँ पे इसे इस फ्लेक्स केबल को यहाँ पे लगा देना है। लगाकर हम एक बार फिर से चेक करेंगे यहाँ पे लैपटॉप को ओपन करके कि हमारा जो मैकबुक है वो ऑन हो रहा है या नहीं। तो मैं इसकी लीड को ओपन कर रहा हूँ यहाँ पर।
बैटरी पे तो ऑन नहीं हुई, लेकिन मैंने यहाँ पे अभी कनेक्ट किया है केबल को, और पावर केबल को कनेक्ट करते के साथ मेरा जो लैपटॉप है वो पूरी तरह से ऑन हो चुका है। तो फिलहाल के लिए मैं इसको यहाँ पे शट डाउन करूँगा, और शट डाउन करने के बाद मैं फिर से पावर केबल को बाहर निकाल दूंगा ताकि कोई भी पावर सप्लाई अभी इसमें यहाँ पर ना हो। इनकेस अगर आपका ये जो बैटरी कनेक्शन है उसे निकालने के बाद भी ये ऑन नहीं हो रहा है तो आप ये जो स्क्रू है यहाँ पे इसे आप लूज करने के बाद फिर से पावर केबल को यहाँ पे कनेक्ट करिए, और कनेक्ट करके आप देखिए कि ये जो सिस्टम है आपका जो मैकबुक है वो ऑन हो रहा है या नहीं। अगर ऑन हो जाता है तो अच्छी बात है, फिर से आप इसको टाइट कर दीजिए अपने जगह पे प्लेस करके, और फिर से इसे ऑन करके एक बार देख लीजिए लीड को लगाने से पहले, क्योंकि बैक पैनल को लगाने के बाद फिर से आपको उतने सारे मेहनत करने पड़ेंगे। तो ये सब चीजें आप मेक श्योर कर लें। और दूसरी चीज इसका आपको ध्यान रखना है कि कोई भी कंपोनेंट पे आपका कुछ भी यहाँ पे टच नहीं होने चाहिए। जो मेटल पार्ट्स है वगैरह उस पे आप मेटल के कोई भी पार्ट्स यूज ना करें, फाइबर का ही ज्यादातर यूज करें या प्लास्टिक का पार्ट्स यूज करें, क्योंकि हो सकता है कि मेटल पार्ट्स को कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे टच होने के बाद आपका जो डिवाइस है उसमें कुछ बोर्ड वगैरह में शॉर्ट सर्किट भी हो सकती है, क्योंकि थोड़े बहुत आईसी के लिए पावर तो ये बैटरी अभी भी सप्लाई हमारी कर ही रही थी। तो फाइनली अब हम इस ब्लैक टेप को यहाँ पे पोजीशनिंग जो थी इसकी यहाँ पे लाकर हम इसे प्लेस कर देंगे कुछ इस तरह से, ताकि यहाँ पे एक कवर का काम ये करे। और उसके बाद हम फाइनली अपने बैक पैनल को लगाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। तो बैक पैनल को लगाने के लिए फिर आपको उसी तरह से कुछ इस तरह से यहाँ पे रख कर प्लेस करके इधर से आपको प्रेस करना है आगे की ओर। अब जब आपका यहाँ प्लेस हो जाए आगे की ओर से, जैसे यहाँ से प्रेस करेंगे आप या फिर पुश करेंगे तो ये यहाँ पे अलाइन हो जाएगा। आप देख सकते हैं अलाइन हो चुका है। अलाइन होने के बाद आपको यहाँ पे कुछ हल्का प्रेशर देके इसे प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं कि पूरी तरह से ये अलाइन हो चुका है। यहाँ पे अब हमें इसके जो स्क्रूज थे वो यहाँ पे लगाना है। तो ध्यान रहे कि ये जो बड़ा वाला स्क्रू है, ये दो स्क्रू बड़े बड़े साइज के जो हैं देख सकते हैं आप यहाँ पे, ये जो बड़ा स्क्रू है ये दोनों इस तरफ जाएंगे आपके डिस्प्ले वाले पार्ट तरफ, यानी कि हिंज की तरफ जाएगा, और ये जो छोटे छोटे स्क्रूज हैं वो यहाँ पे 4 स्क्रूज यहाँ पर जाएंगे। फिर से आपको इसको टाइटन कर देना है अपनी जगह पे प्लेस करके। तो फाइनली हमारा जो मैकबुक है वो पूरी तरह से यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। ओपन करने के बाद हमने इसे क्लोज कर दिया है। अब इसे फिर से हम ओपन करके देखते हैं यहाँ पे ऑन करके कि ये ऑन होता है या नहीं। तो देखा आपने, अब जो हमारा मैकबुक प्रो है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से काम कर रहा है, और साथ ही साथ ये आसानी से ऑन भी हो गया। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप अपने मैकबुक प्रो को, अगर ये डिप डिस्चार्ज हो चुका है तो इसे एक्टिव कर सकते हैं, या यूं कहे तो इसे फिर से ऑन कर सकते हैं। लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि अगर इन केस आपका ये चीज हो जाता है तो ये प्रॉब्लम तभी आती है जब आपका जो बैटरी है वो फॉल्टी हो जाता है, या फिर बैटरी की जो लाइफ है वो खराब हो जाती है, वो खत्म हो जाती है, तब ये चीजें होती हैं। तो उस केस में आप अपने सिस्टम को ऑन रखिए, मतलब ऑन करके यूज करिए, लेकिन उसे स्लिप मोड में मत डालिए, उसे ऑफ कर दीजिए। इससे क्या होगा कि जो बैटरी है वो बैकग्राउंड में कोई परफॉर्मेंस के कारण बैटरी डिस्चार्ज नहीं होगी कंप्लीटली, आपका जो मैकबुक है वो कंप्लीटली डिप डिस्चार्ज नहीं होगा, और आपका जो बैटरी है वो थोड़ी बहुत बची हुई रहेगी। तो वैसे उस केस में आप अपने बैटरी के, अगर बैटरी फॉल्टी हो गई है तो उसे चेंज भी करा लीजिए, या फिर इस तरह से आप अपने लैपटॉप को आसानी से यूज कर पाएंगे और बार बार आपको ये चीज नहीं करनी पड़ेगी। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और साथ ही साथ अभी टेकी को सब्सक्राइब करना ना भूलें।